प्रदेश की जनता, अरे भैया मुझे तो मध्य प्रदेश से बहुत प्रेम है। मध्य प्रदेश मेरा घर है, मध्य प्रदेश मेरी सांसें हैं, और मध्य प्रदेश नहीं है तो ये शिवराज मामा नहीं है। मध्य प्रदेश के लिए जीता हूँ, मध्य प्रदेश के लिए मरता हूँ, और मध्य प्रदेश मेरी जान अटकी हुई है। और मैं अपने भांजे भांजियों से कहना चाहूँगा कि चिंता ना करें, जब तक ये मामा बैठा है किसी को चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। सभी को फुल पैसा मिलेगा, पढ़ाई के लिए पैसा मिलेगा, इलाज के लिए भी पैसा मिलेगा। और यहाँ तक कि भैया अगर आपके पास 2 वक्त की रोटी खाने के लिए नहीं है तो ये मामा है, चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। अरे भैया किसान का बेटा हूँ, और कुछ लोग आ जाते हैं हमारा मजाक उड़ाते हैं, तो उन्हें उड़ाने दीजिए भैया, चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। मैं कभी टेंशन नहीं लेता, किसी से शर्माता भी नहीं हूँ। अरे भाई शर्माए जो काम अच्छा करके ना दिखाए। हमने तो कई योजनाएं ऐसी बनाई हैं जिसमें किसानों का फायदा हुआ है। आज किसानों के खाते में 4,000 रुपये आ गए हैं, और नहीं आए हैं तो आ जाएंगे। तो भैया जल्दी से बता देना, जिसके खाते में आ गए हो वो भी बताएं, और जिसके खाते में नहीं आए हो वो भी बताएं, ताकि भैया कलेक्टरों से मैं कह तो सकूं कि भैया रे किसानों के खातों में पैसे जल्दी से जल्दी डाल दो, वरना आज मामा का मूड सनका हुआ है, ये किसी की सुनने वाला नहीं है। समझ लो बेटा, शिवराज मामा बहुत खतरनाक मूडी आदमी है। अरे जूनियर शिवराज सिंह वीडियो के बारे में कहकर कुछ गलत बोल दिया जाए तो बुरा मत मानना, समझे। इसके बाद अमिताभ बच्चन जी। ओ नमस्कार भाई साहब, ये जो हमारी देवी जी हैं बहुत ही गुस्सैल हैं, और टेंशन नहीं लेना चाहिए, क्योंकि हम थोड़ा का वीडियो बनाते हैं तो थोड़ा बीच में आ जाते हैं, तो भाई इनका बुरा मत मानना। और जो हमारा जो छोटा बेटा है बहुत ही शौकीन है, हम वीडियो बनाते हैं तो बहुत खुश रहता है, और हमारा बड़ा बेटा भी सपोर्ट करता है। लेकिन भाई साहब इनसे बार बार हम यही कहते हैं कि हमें परेशान ना किया करें। और ठीक है भाई साहब, वीडियो बंद कर रहे हैं, बहुत रात हो चुकी है, तो भाई साहब बहुत बहुत धन्यवाद।